नमस्कार, प्रणाम। उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे होंगे मेरे दोस्त। आज मैं कीवा के एक ऐसा यूनिक प्रोडक्ट के बारे में मैं जानकारी दूंगा मेरे दोस्त। इसलिए दिल थाम के यह वीडियो देखिएगा मेरे दोस्त। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, अंत तक जरूर देखिएगा मेरे दोस्त। और वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा मेरे दोस्त। ऐसा यह प्रोडक्ट है मेरे दोस्त, यूनिक प्रोडक्ट, जो कि यह कासाहार कफ सिरप कहते हैं इसको मेरे दोस्त। जी हाँ, कासाहार कफ सिरप है। कीवा आयुर्वेद का बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है मेरे दोस्त। बहुत ही लाजवाब काम करता है। और आप किसी के घर में अगर खांसी है, जुकाम है, तो एक बार जरूर यह प्रोडक्ट इस्तेमाल कीजिएगा मेरे दोस्त। देख लीजिए, आप कासाहार सिरप है, बहुत ही लाजवाब सिरप है मेरे दोस्त। अगर किसी को बहुत लंबे समय से कफ जम गया है मेरे दोस्त, यह कफ सिरप जो है, कासाहार सिरप यूज कीजिए। बहुत ही आपको राहत मिलेगा, बहुत जल्द राहत मिलेगा। मेरे दोस्त, आप जानते होंगे कि अगर बच्चे को फेफड़े में कफ हो जाए, अगर बच्चे को ज्यादा कफ हो गया तो उससे कौन सा बीमारी होता है आप लोग जानते हैं ना मेरे दोस्त। अगर किसी बच्चे के फेफड़े में कफ ज्यादा हो गया तो वह कफ जो है दूसरा बीमारी पैदा करता है। देखिएगा, बुखार उसको तेज आएगा, खांसी होगा, उसके बाद दम फेंकने लगता है बच्चे। देखिए, अगर फेफड़े में बच्चे को कफ जम जाता है, कफ की मात्रा ज्यादा हो जाती है, तो वह कितना बीमारी शरीर में पैदा कर देता है। और आयुर्वेद में कोई साइड इफेक्ट नहीं है मेरे दोस्त। और यह कफ सिरप जो है इतना बेहतरीन है, अगर आप बच्चे को देते हैं, ये तो जरूर मैं गारंटी देता हूं कि बच्चे कफ से निजात पा लेगा मेरे दोस्त। बहुत ही बेहतरीन लाजवाब प्रोडक्ट है, लाजवाब प्रोडक्ट है। ये प्रोडक्ट के बारे में मेरे दोस्त, यह प्रोडक्ट जो है कोई खास इसका प्राइस नहीं है मेरे दोस्त। आप कहीं मार्केट में भी जाके लेते हैं कोई एलोपैथ कफ सिरप, तो आप बता सकते हैं कि उसका कितना रेट लगता है, कितना में देता है। और हर जगह से आपको बढ़िया रेट मिलेगा, कम में मिलेगा मेरे दोस्त। और घर में पिलाइए, किसी को परेशानी है खांसी का, लंबे समय से खांसी है, ये कफ सिरप दीजिए, आराम से ठीक होगा। और बढ़िया सिरप मेरे दोस्त MBBS डॉक्टर चलाते हैं। इसलिए सिरप लीजिए, कफ सिरप लीजिए वहां से जहां से कि हमें बढ़िया प्रोडक्ट मिले, कोई साइड इफेक्ट नहीं हो।